الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال عز من قائل يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون محترم حاضرین جمعہ بزرگوں نوجوانوں دینی ملی بھائیوں عزیز بچوں پردہ نشین اسلامی بہنوں اس روئے زمین پر اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں بے شمار انعامات اور احسانات سے نوازا ہے اور ان انعامات اور احسانات میں سے ایک بڑی نعمت یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں صاحب اولاد بنایا ہے، ہمیں بچوں سے نوازا ہے۔ یہ بچے میرے دینی بھائیوں بہت بڑی نعمت ہیں، اور ان نعمتوں کی شکر گزاری یہ ہے کہ ان بچوں کی صحیح تربیت کی جائے۔ عام طور سے دیکھا یہ جاتا ہے، جو عام لوگوں کی ذہنیت ہے ان ننھے منھے بچوں کے تعلق سے، کہ انسان سمجھتا ہے کہ رہنے کے لیے عمدہ سے عمدہ گھر بنا دیا جائے، چلنے کے لیے اچھی سواری کا انتظام کر دیا جائے، پہننے کے لیے برانڈڈ سوٹ لا دیے جائیں، کھانے پینے کے لیے انواع اقسام کی چیزیں مہیا کر دی جائیں، تو سمجھتا ہے کہ ہم نے اپنی ذمہ داری کا حق ادا کر دیا۔ عام طور سے جو ذہنیت یہ ہے کہ ہم بچوں کی صحیح تربیت کر رہے ہیں، لیکن میرے دوستو، میرے دینی بھائیو، اگر یہ آپ کی سوچ ہے تو سمجھ لیجئے کہ ذمہ داری کا 1/3 حصہ آپ ادا کر رہے ہیں، اور یہ ہے کہ 3 حصہ ذمہ داری کا، بچوں کی تربیت کا، وہ آپ نہیں ادا کر رہے ہیں۔ بچوں کی تربیت کے تعلق سے سب سے بنیادی چیز ہے ان کی دینی تربیت ہو جائے، ان کو اسلامی اہداف، آداب و احکام سکھلا دیے جائیں، اور ان چیزوں سے ان کی معرفت ہو جائے کہ جس علم کی بنیاد پر یہ اپنے رب کو پہچان سکیں، جس دین کے پابند ہیں، اس دین کے ابتدائی اور اس دین کے مبادیات اور اصولیات کو اور بنیادی چیزوں کو جان جائیں، جس نبی کے امتی ہیں اس نبی کے بتائے ہوئے طریقے پر انہیں چلنا آ جائے، تو یہ مین چیز ہے۔ تو موضوع ہے ہم اور ہمارے بچے۔ ظاہر سی بات ہے کہ ہمارے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہترین سمپل، آئیڈیل اور نمونہ ہیں، اور اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں قرآن کریم کی سورہ تحریم کی آیت نمبر 6، جس کے اندر اللہ تعالیٰ نے مومنوں کو مخاطب کیا ہے اور مخاطب کرتے ہوئے کہہ دیا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، ایمان والو
तुम अपने आप को आग से बचाओ। कौन सी आग? जहन्नम की आग। जहन्नम के अजाब से अपने आप को बचाओ, और अपने आप को बचाने के साथ साथ आप अपने अहलो अयाल को, बीवी बच्चों को भी बचाएं। जिस आग के ईंधन पत्थर और इंसान होंगे, और उस जहन्नम की आग पर ऐसे सख्त मिजाज फरिश्ते मुतय्यन होंगे कि अल्लाह ताला ने जिस चीज का उन्हें हुक्म दे दिया है उसकी खिलाफ वर्दी वो नहीं करेंगे, उसे पूरे तौर से वो अंजाम देंगे। तो अल्लाह ताला ने हमें साहिब औलाद बनाया है, बीवी बच्चों से नवाजा है, अल्लाह ताला ने हमें मुखातब भी कर दिया है। अपना नमाज पढ़ लेना, अपना तहज्जुद का पाबंद हो जाना, अपना तिलावत कुरान का पाबंद हो जाना, और जिक्र अस्कार का पाबंद हो जाना, हराम चीज़ों से बच जाना, ये आपकी कामयाबी के लिए काफ़ी नहीं है, बल्कि अपने बचने के साथ, अपनी बचाव करने के साथ साथ आपकी हमारी मातहती में जो हमारी बीवी है, हमारी बच्ची है, हमारे बच्चे हैं, हमारे छोटे भाई बहन हैं, उन सब के बारे में फिक्रमंद होना है, वरना कयामत के दिन इंसान की सैर नहीं होगी। और इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सही मुस्लिम की वो हदीस, जिसे इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह ने किताबुल इमारा के अंदर जिक्र किया है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मा मिन अब्दिन यस्तरईहुल्लाहुर रईया यमूत यौम यमूत व हुवा गासुन लिरईयतिह इल्ला हर्रमल्लाहु अलैहिल जन्ना। जिस बंदे को अल्लाह ताला ने जिम्मेदार बनाया हो, उसकी मातहती में चंद लोग हों, उसकी मौत इस हाल में हो रही हो कि उसकी मातहती में जो लोग थे उनके बारे में उसने खयानत की है, तो अल्लाह ताला ऐसे इंसान पर जन्नत को हराम ठहरा देगा। एक मुल्क का पीएम होता है, एक स्टेट का सीएम होता है, उससे नीचे एक होता है, हत्ता कि हम और आप अपने घर के पीएम हैं। हर इंसान घर का सरपरस्त, ये अपने घर का पीएम होता है, प्राइम मिनिस्टर होता है। तो हमारी मातहती में जो नन्हे मुन्ने बच्चे और बीवी की शक्ल में हैं, अगर हम ऐसे ही ज़िंदगी गुजार दिए और उनकी तालीम और तरबियत हमने सही नहीं की, उनको जिस हाल पे चाहा छोड़ दिया, जिस डगर पे जा रहे हैं, चल रहे हैं, उनके अंदर अखलाकी फसाद है, नमाज छोड़ना है, इस्लामी आदाब व अहकाम से वाकिफ़ नहीं है, बच्ची है तो बेपर्दा है, घरों में आवारापन है, और इसी हाल में इंसान का इंतकाल हो गया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस, ऐसे लोग सामने रखें कि अल्लाह ताला ऐसे इंसान के ऊपर जन्नत को हराम ठहरा देता है। इसलिए अकलमंदी यही है कि हम इन बच्चों के बारे में फिक्रमंद हों, और बच्चों की तरबियत करने के कुछ उसूल हैं, जिन उसूल को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतला गए हैं, इन बच्चों की तरबियत कैसे की जाए। सुनन तिर्मिज़ी की हदीस, रावी हदीस इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु अन्हुमा है, फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में सवारी पे दिल सवार था, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ए बच्चे, मैं तुम्हें कुछ चीज़ें बतलाना चाहता हूँ, कुछ सिखाना चाहता हूँ। इहफ़िदिल्लाह यहफ़िक़, अल्लाह के फरामीन की हिफाजत करो, अल्लाह ताला तुम्हारी हिफाजत करेगा। इहफ़िदिल्लाह तजीदहु तुजाहक, अल्लाह के फरामीन की हिफाजत करोगे, अल्लाह ताला तुम्हारे सामने होगा, तुम्हारी मदद करेगा। इज़ा सअलत फसअलिल्लाह व इज़ा इस्तअनत फस्तईन बिल्लाह। अकीदे तौहीद सिखला रहे बच्चे को, नन्हा मुन्ना बच्चा जो बालिग नहीं है, कह रहे इज़ा सअलत फसअलिल्लाह, जब सवाल करो तो अल्लाह से सवाल करो, मांगो तो अल्लाह ताला से मांगो। व इज़ा इस्तअनत फस्तईन बिल्लाह, और जब मदद तलब करो तो मदद अल्लाह से तलब। ये हदीस हमें इस बात का दर्स देती है कि हम अपने नन्हे मुन्ने बच्चों को सबसे पहले अकीदे तौहीद सिखलाएं, बुनियादी चीज़ है, अकीदा सिखलाएं। अकीदा ये मिसल फाउंडेशन के इस्लाम की जो पांच अरकान है, उसमें पहला रुकन जो है, पहला पिलर ये शहादतैन है, ये अकीदे तौहीद है।
अगर ये मजबूत है तो इस्लाम की दीगर चीज़ें मजबूत रहेंगी, वो चीज़ें कबूल होंगी, और अगर अकीदे में खजी आ गई तो ऐसे इंसान की खैर नहीं है। तो पहले बच्चों को हम अकीदे तौहीद सिखलाएं, अकीदे तौहीद सिखलाएं। दूसरी चीज़ कि बच्चों को हम नमाज की रग़बत दिलाएं। सुनन नबी दाऊद किताबुल अदब, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुनन नबी दाऊद किताबुस सला, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोरू औलादकुम बिस्सला वहुम अबनाउ सबअ सनीन वद्रिबूहुम अलैहा वहुम अबनाउ अशर सनीन वफर्रिकू बैनहुम फिल मदाजे। बच्चे जब 7 साल के हो जाएं तो इन्हें नमाज पढ़ने का हुक्म दीजिए, जब 10 साल के हो जाएं तो इन बच्चों को नमाज ना पढ़ने पर मारा जाए, तंबीह के तौर पर एक हाथ चाटे उनको रसीद किए जाएं, गाय भैंस बैल की तरह पिटाई न की जाए। वफर्रिकू बैनहुम फिल मदाजे, और इनके बिस्तर को अलग कर दिया जाए। 10 साल का बच्चा बच्ची हो गई, एक लिहाफ के अंदर 2 बहनें न सोएं, एक लिहाफ के नीचे 2 भाई न सोएं, उनका बिस्तर अलग कर दिया जाए ताकि किसी किस्म की अखलाकी फसाद उनके अंदर रोनुमा ना हो। तो ये है कि 7 साल का हो जाए बच्चा तो बच्ची तो नमाज पढ़ने का हुक्म दिया जाए, लेकिन अगर 70 साल का बूढ़ा हो नमाज ना पढ़ रहा तो क्या किया जाए। इसलिए ज़रूरी बात है कि बच्चों को दुरुस्त देखना चाहते हैं, बच्चों की सलाह करना चाहते हैं, तो घर में जो अम्मा की शक्ल में जो बहन मौजूद है, बाप की शक्ल में जो भाई मौजूद है, माँ बाप को सबसे पहले सीधा चलना हो। चाहते हो कि आपकी बच्ची सीधी चले, आपका बच्चा सीधा चले, आप माँ की हैसियत से हैं, बाप की हैसियत से हैं, पहले आपको नमाज का पाबंद होना पड़ेगा। जब वो बच्चे बच्ची देखेंगे कि हमारे माँ बाप ये नमाज के पाबंद हैं, फितरी तौर से आप मुसल्ला डालेंगे, आप नमाज के लिए खड़ी होंगी, आपकी वो नन्नी मुन्नी बच्ची आकर के वो भी रुकू सजदा करेगी। आप घर के गार्जियन की हैसियत से हैं, सुन्नत घर में पढ़ें, फर्ज यहाँ पढ़ें, जब आप मुसल्ला उठाएंगे आपका छोटा बच्चा जो अपने सुरीन के ऊपर घिसटते हुए चलता है, जो सही चल नहीं सकता है, वो आपका बेटा, वो आपका नवासा, वो पोता आपके बगल में आके खड़ा होकर के वो भी सजदा रुकू करने की कोशिश करेगा। तो ये है, ये इस्लामी तरबियत है। बच्चों के बारे में इंसान को फिक्रमंद होना चाहिए कि बच्चों को 7 साल पे नमाज का हुक्म दिया जाए, और बच्चे जब 10 साल के हो जाएं तो नमाज ना पढ़ने पर उनको मारा जाए, हल्का फुल्का तंबीह के तौर पर मारा जाए। आज बच्चों का बिगाड़ क्यों होता है? बाप दीनदार है लेकिन माँ गैर दीनदार है। शादी जो की गई ज़्यादा जहेज लेकर के आएगी, या बहुत ज़्यादा खूबसूरत है, या खान साहब और चौधरी साहब की बेटी हसबो नसब देखा गया, दीनदारी नहीं देखी गई। जब वो आ गई और आप दीनदार हैं, दीनी तड़प है, दीनी लगन है, और बच्चा 7 साल का है, चलो नमाज पढ़ने के लिए चलते हैं, उठो बेटे नमाज पढ़ लो, ऐसा कर लो ऐसा कर लो, तो चूंकि दीनदारी नहीं, दीनदार माँ का इंतखाब नहीं किया गया, बोलते रहे क्या भाई तुम भी अजीब हो, तुमको सिर्फ नमाज ही दिखता है, इतना छोटा सा बच्चा है, पता है कि जब तुम छोटे रहे होगे तो आसमान के तारे तोड़ लाते रहोगे, जब उतने छोटे रहे होगे तो नंगे घूमते रहो गली कूचों में, अब आज उस बच्चे के पीछे पड़े हुए हो, तो ये क्यों होता है? इसलिए कोई दीनदार खातून नहीं है। तो बुनियादी चीज़ ये है कि अकीदे तौहीद के बाद बच्चे को नमाज का पाबंद किया जाए, और बच्चे को नमाज के पाबंद करने से पहले वालदेन को नमाज का पाबंद होना पड़ेगा। तीसरी चीज़ ये है कि नमाज का पाबंद हो गया, उसको कुछ कुरान करीम की कुछ आयतें सिखलाई जाएं, कुरान करीम पढ़ाया जाए, इस्लामी आदाब व अहकाम सिखाए जाएं, टॉयलेट में जा रहे हैं कौन सी दुआ पढ़ें, निकलें कौन सी दुआ पढ़ें, सोने से पहले कौन सी दुआ पढ़ें, सो करके उठें कौन सी दुआ पढ़ें, घर से बाहर जा रहे हैं कौन सी दुआ पढ़ें, घर के अंदर आएँ कौन सी दुआ पढ़ें। ये कब होगा? जब आप खुद पढ़ोगे। आप सोने के लिए बिस्तर पे जा रहे हो, बेटा आपका बगल में, बच्ची बगल में है, आप अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु अहया बुलंद आवाज से पढ़िए। वो बच्ची जो दूध पी रही है, वो बच्चा जो दूध पी रहा है, जब देखेगा अम्मी हमारी पढ़ रही है, अब्बू हमारे पढ़ रहे हैं, तो ये कंप्यूटर उसका फीड करेगा। दस्तरखान के बैठ रहे हैं बिस्मिल्लाह,
लुकमा उठा रहे बिस्मिल्लाह कहते हुए, खाने से फारिग हो गए, खाने से फारिग होने के बाद जो दुआ है उसको बुलंद आवाज से पढ़िए। अम्मी भी पढ़ रही हैं, अब्बू भी पढ़ रहे हैं, तो बच्चा कहाँ जाएगा, बच्ची कहाँ जाएगी। यानी ये ठीक काम है, हमें भी पढ़ना चाहिए, लेकिन ये कब होगा, जब आपको उसका इल्म होगा। और दुनिया की इस तरक्की याफ्ता दौर में और भाग दौड़ में इंसान को सिर्फ गांधी जी दिख रहे हैं, सिर्फ, और कुछ नहीं दिख रहा है। तो सिर्फ गांधी जी दिखेंगे, तो आगे बच्चे जब उसी गांधी जी के माहौल में बड़े होंगे तो बुढ़ापे में खैर की उम्मीद न रखें। बुढ़ापे का जवानी ही में जो जो अपने बड़ा होता गया, आपका फरमा बरदार नहीं नाफरमान होगा। इसलिए गांधी जी की तड़प हो, लेकिन गांधी जी की तड़प के साथ दीन जो आपका एहसास है वो ज़ाये ना हो। और दीन का एहसास ये है, खुद अपनी इसलाह करें और बच्चों को इस्लामी माहौल में ढालें, इस्लामी तरबियत करें। इसी तरीके से बच्चों के सिलसिले में एक और मसला ये है कि खुद रिज़्क हलाल की कोशिश करें कि हलाल रोज़ी घर के अंदर लाएं और बच्चों को उसकी तलकीन करें और बच्चों को उसका एहसास दिलाएं। सही मुस्लिम और सही बुखारी के अंदर किताबुल ज़कात है। किताबुल ज़कात में ये वाक़या मौजूद है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उनके नवासे हसन इब्ने अली रज़ी अल्लाहु अन्हु जा रहे थे, सदक़े का खजूर जो है वो रखा हुआ था, एक खजूर हसन रज़ी अल्लाहु ताला ने उठाते हैं और मुंह के अंदर डाल लेते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र जब अपने नवासे के मुंह पे पड़ती है कि नवासा हसन कुछ खा रहे हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं, किख किख अमा शऊरत अन्ना ला नाकुल सदका, अरे बंदे खुदा ये खजूर मुंह से निकाल के फेंक दो। क्यों? इसलिए तुमको ये नहीं मालूम कि मोहम्मद के घर वालों के लिए सदका खाना हलाल नहीं है। हम और आपको मालूम है कि ये नन्हे मुन्ने बच्चे हैं, बालिग नहीं हैं। अगर इनसे कोई गलती हो जाए, अल्लाह ताला इनसे कलम उठा लिया है, इस पर इनकी गिरफ्त नहीं होती है, गुनाह नहीं लिखा जाता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते तो छोड़ सकते थे ना, जैसे हमारा और आपका, अरे क्या है, बाएं हाथ से खा रहा है, बच्चा है ना, बाद में बड़ा होगा तो दाहिने हाथ से खाने लगेगा। बच्चा है ना, गाली दे दिया, गाना गा रहा है, बच्चा है, जब बड़ा होगा तमीज़ आएगी तो गाली नहीं देगा। हमारा और आपका ही मिजाज है ना, हमारे घरों में बच्चों की तरबियत ही हो रही है ना। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत इसके बिल्कुल बरक्स है। मना किया, क्यों मना किया, क्यों खजूर को निकलवा के बाहर फेंक दिया? इसलिए इस बच्चे के अंदर ये आदत पैदा हो, ये हैबिट हो कि देखो मेरे मुरब्बी और मेरे तरबियत करने वाले मेरे नाना, उन्होंने खजूर, एक खजूर हमें नहीं खाने दिया, इसलिए कि खजूर का खाना मोहम्मद के घर वालों के लिए हलाल नहीं था, वो सदके का खजूर था। तो उसके जहन में उसका कंप्यूटर ये फीड कर ले अपनी मेमोरी में कि जब एक खजूर हराम का खाना जायज़ नहीं है, तो खजूर को छोड़िए ये हज़ारों और करोड़ों की तादाद में रुपए पैसे ये ज़मीन और जायदाद का हड़प करना ये कैसे जायज़ होगा। बच्चे के अंदर तक़वा आए, परहेजगारी आए, हलाल हराम की तमीज़ हो, इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बचपन ही से उस पर गिरफ्त लगाई। أقول قولي هذا القول وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد. بچوں کو ان چیزوں کے ساتھ اسلامی آداب اور احکام بھی سکھلائے جائے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحیح مسلم کتاب الأشربہ عمر بن ابی سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں
कि मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गोद में परवरिश पा रहा था। उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के शौहर का इंतकाल हो गया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शादी की, तो उनके साथ पहले शौहर से जो बच्चे उनकी गोद में थे वो भी आए। वो कहते हैं कि मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दस्तरखान पे खाना खा रहा था, हमारा हाथ पूरे प्लेट में चल रहा था। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या गुलाम समिल्लाह वकुल बेयमीनी वकुल मिम्मा यलीक, ऐ गुलाम ऐ बच्चे बिस्मिल्लाह कहो, दाहिने हाथ से खाओ और तुम्हारे सामने प्लेट में जो खाना है वहाँ से खाओ, पूरे प्लेट में हाथ मत चलाओ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नन्हे मुन्ने बच्चे को इस्लामी तरीक़ा सिखला रहे हैं, खाने के जो आदाब हैं वो सिखला रहे हैं, और यहाँ हमारा और आपका मामला है कि बाल पक गए हैं, रिमोट हाथ में है, मोबाइल हाथ में है, बिस्मिल्लाह गायब है, जमा ही गायब है, बाएँ हाथ से खा भी रहा है, बाएँ हाथ से पी भी रहा है, बच्चा क्या सीखेगा? शैतानी काम ही सीखेगा ना। तो रब्बानी काम बच्चे को सिखाना है, अल्लाह वाला काम, तो पहले अल्लाह वाला काम करना पड़ेगा, अल्लाह वाला बनना पड़ेगा। और अगर ऐसा नहीं, शैतानी काम खुद करोगे तो बच्चे से ये उम्मीद रखो कि वो रब्बानी काम करेगा, ये मुमकिन नहीं लाएगी कि अल्लाह ताला हिदायत दे दे और उसको उसकी तौफीक दे दे। इसी तरीके से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मजलिस में मौजूद थे, सुनन नबी दाऊद की हदीस है किताबुल अदब की, आमिर इबन रबिया इस हदीस के रावी हदीस हैं, कहते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर मौजूद थे, मेरी वालदा ने मुझे बुलाया और कहा कि आओ मैं कुछ देती हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या दोगी? कहती हैं कि मैं बुला रही हूँ ताकि उसे मैं खजूर दूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम इस बच्चे को खजूर ना देती और ऐसे ही बुला लेती तो तुम्हारे नामे आमाल में झूठ लिखा जाता। आज कितनी माएँ हैं जो बच्चों को झूठ सिखाती कि नहीं सिखाती हैं। वालिद साहब नासिक गए हुए हैं, कह करके गए हैं कि कल शाम को आएंगे, और बच्चा सर आसमान सर पे उठाए गए, अब्बू तेरे अभी आ रहे हैं, अभी फ़ोन आया था, अभी आ रहे हैं, अभी आ रहे हैं, बताती हूँ अभी। और क्या है कि नासिक गए हैं, कल शाम को आएंगे। अब ये क्या हुआ, ये तरबियत क्या हो रही है? हमारी बहनें बताएं, ये तरबियत सच बोलने की हो रही है कि झूठ बोलने की हो रही है? झूठ बोलने की हो रही है। अब जाहिर सी बात है, अब्बू तो कल आएंगे, और कह रही हो कि अभी तेरे अब्बू का फ़ोन आया था, अभी आ रहे हैं, आ जाएं तो बताती हूँ। तो ये चीज़ क्या है, ये झूठ लिखा जाएगा, नामे आमाल में झूठ लिखा गया, वो बच्चा झूठ बोलने का आदि हो रहा है। कल जब वो बच्ची या बच्चा स्कूल और कॉलेज जाएगा, स्कूल का बैग और कॉलेज का बैग उसके हाथ में है और कहीं और लेफ्ट राइट कर रहा है, देर भी हो गई, तो वही झूठ आपके खिलाफ इस्तेमाल करेगा जो बचपन में आप उससे झूठ बोली थी, तो मामला क्या होगा? मामला बड़ा ही डेंजर और ख़तरनाक होगा। इसीलिए है कि इज़ा काना रब्बुल बैति ज़ारिबुन बिद्दुफ़ी फ़सीमतु अहलिल बैति कुल्लुहुम अर्रख़्सु, अगर घर का निगहबान जो है, ये शेर है अरबी का, कि घर का निगहबान जो है अगर ये ढोल बजाने लगे, सारंगी बजाने लगे, तो घर के जो और मेंबर हैं, चाहे वो बच्चे की शक्ल में हों, बच्ची की शक्ल में हों, बीवी की शक्ल में हों, छोटे भाई बहनों की शक्ल में हों, ये सब रोड पे निकल करके और डांस करना शुरू कर देंगे, इसलिए कि उन्होंने घर के सरपरस्त को गाने बजाने वाला पाया, तो जो और दीगर लोग की सरपरस्ती में रह रहे हैं वो उसी अखलाक से मुतासिर होंगे, और कल एक कदम और आगे बढ़ेंगे कि तुम घर के अंदर सारंगी बजा रहे थे, गाना गा रहे थे, वो रोड पे निकल करके डांस करना शुरू करेंगे। इसलिए अगर आप सरपरस्त की हैसियत से हैं, गार्जियन की हैसियत से हैं, तो बच्चों के बारे में फिक्रमंद हों। आज हमारी कितनी बहनें हैं, कितने भाई हैं, एंड्रॉयड मोबाइल है, बहनें हमारी सीरियल पर लगी हुई हैं, खाना ना बने, कोई और चीज़ ना हो, लेकिन वो सीरियल पर लगी हुई है। अब वो नन्ही मुन्नी बच्ची जो आपके गोद में है वो सीरियल वारी हो जाएगी, तो आगे चल करके वो भी सीरियल वारी हो जाएगी। आप बाप की हैसियत से हैं, आप ये मोबाइल एंड्रॉयड मोबाइल है,
इससे आप तकरीर भी सुन सकते हैं, इससे आप कुरान की तिलावत भी कर सकते हैं, दूसरे और मुफीद प्रोग्राम वो भी देख सकते हैं, बच्चा आपके बगल में वो भी देख रहा है। तो यह है कि उस दीनी चीज़ों का पाबंद हो जाएगा, और अगर दिन रात आप लगे हुए हैं किसी और चीज़ में, वो नन्ना मुन्ना बच्चा जो 2 साल का 3 साल का है, इसको समझ रहे हैं कि तो अभी बच्चा है लेकिन उसकी मेमोरी बहुत तेज़ है। माहिर नफ्सियात ने लिखा है कि बच्चा 3 से 5 साल का होता है, इस बीच में इसका दिमाग बहुत तेज़ होता है और जो भी चीज़ें होती हैं बहुत तेज़ कैच करता है। तो दूध पीने वाला बच्चा तो नज़र आ रहा है, जिस बच्चे को आप बच्चा समझ रहे हैं, लेकिन आपकी ये तमाम जो हरकतें हैं उसके रगों पे में पेवस्त हो रही हैं, कल वो भी उसी माहौल में ढलेगा। तब जब बच्चा या बच्ची अपने आपके हाथ से निकल जाएगी, तो कितने ऐसे भाई हैं बहने हैं जिनके खून मौलवी साहब के पास आते हैं, ये आकर के मिलते हैं कि मौलाना बच्चा हाथ से निकल गया, बच्ची हाथ से निकल गई, अब कुछ फार्मूला बताइए। मौलवी साहब इन मिंबरों मेहराब से चीखते चीखते उनका हलक सूख गया कि शादी करो, शादी करने से पहले दीनदार बीवी से शादी करो, दीनदार माँ का इंतखाब करो, जब वो आएगी कल बच्चे की माँ होगी तो जाहिर सी बात है दीनदार होगी, तो बच्चे की तरबियत सही होगी, जहेज के पीछे मत जाओ, माल के पीछे मत जाओ, ये आया और गया, खूबसूरती के पीछे मत जाओ, खूबसूरती 15-20 साल रहेगी, 40 से उम्र ऊपर हुई ये चमड़ी जो है इसकी रंगत बदलने लगी, हसबो नसब के पीछे मत जाओ, दीनदारी को देखो। मौली साहब चीखते रह गए, लेकिन दाहिने कान से सुना बाएं कान से उड़ा दिया। लेकिन जब गैर दीनदार माँ को ले आया जो आपकी बीवी थी, और जब घर के अंदर आई तो पूरा घर का सिस्टम पूरा उल्टा है, तो जाहिर सी बात है कि बच्चों का उस पर असर होगा। इसलिए खुलासे कलाम ये है कि हम बच्चों को बच्चा ना समझें, और बच्चों को ये समझ करके ये बच्चा छोटा है और आगे चल के ये सही हो जाएगा, ये फिक्र और ये सोच गलत है, क्योंकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चों की तरबियत बचपन से की है। हमें और आपको अल्लाह ताला ने अक्ल दी है। आप देखिए गार्डन में जो गार्डनर होता है, फूल पत्तों की जो कटिंग छटिंग करता है, वो शुरू हिस्से उसकी रेख देख करता है, तो दरख्त को देखे उसका कैसे उसका शेप सही बना देता है, कितना खूबसूरत लगता है। लेकिन वही दरख्त लगा दिया जाए और जब उसकी टहनी मजबूत हो जाए, अब वो आए माली उसको काटना चाहे अपने तौर से तो नहीं कर सकता। तो ये बच्चे हैं, ये बचपना हमारे हाथ में होता है, इसमें हम कामयाब हो गए तो ये बच्चे के लिए खैर है, आगे चल करके भी सीधा रहेगा। लेकिन बचपन में हम सोए रहे और जब बच्चा जवान हो गया तब नींद से बेदार हुए और तब मौली साहब के पास आके नुस्खा पूछ रहे हो, तो मौली साहब का नुस्खा आम तौर से उस वक्त कार आमद नहीं होगा। इसलिए ज़रूरत इस बात की है कि हम अपने बच्चों के बारे में फ़िक्रमंद हों, और बच्चों के बारे में फ़िक्रमंदी ये है कि पहले हम अपनी इसलाह कर लें, अपने आप को किताब व सुन्नत का पाबंद बना लें, ये बच्चे भी पाबंद हो जाएंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक ताला हमारे इन बच्चों को किताब व सुन्नत का पाबंद बना, परवरदिगार आलम हमारे बच्चों को नेक और सालेह बना। परवरदिगार आलम ये बच्चे तेरे तरफ से बहुत बड़ी नेमत हैं, इन नेमतों की अल्लाह ताला मुझे कद्र करने की तौफीक अता फरमा, और इन बच्चों की सही तरबियत करने की इस्लामी माहौल में ढालने की अल्लाह तबारक ताला हमें तौफीक अता फरमा। परवरदिगार आलम में से जो लोग इस दुनिया से रुखसत हो गए हों, जिनकी मौत कलमे तौहीद पर हुई हो, खात्मा ईमान पर हुआ, अल्लाह ताला उन्हें कब्र के अजाब से बचा ले, उनकी खबरों को नूर से भर दे। परवरदिगार आलम जब तक हम इस दुनिया में बाकी रहें ईमान पर बाकी रहें, खात्मा हो तो ईमान पर हो, जब हमारी मौत हो अल्लाह ताला हमें भी माफ़ फरमा, हमारे हमें भी कब्र के अजाब से बचा, जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। परवरदिगार आलम इस दुनिया के अंदर जो भी मुसीबतें जो भी बलाएँ हैं, जिन हालात से हम दो चार हैं, चाहे वो सियासी हों, इक्तसादी हों, समाजी हों, जो भी हों, जो भी मसाइल जो भी प्रॉब्लम हमारे सामने हैं, अल्लाह ताला उन मसाइल को तू हल फरमा दे। तू हमें हर मुसीबतों से निजात देने वाला है, हमारी हर परेशानी को दूर करने वाला और हमारे लिए आसानी के रास्ते खोलने वाला तू ही है।
ہم تیری رحمتوں کے محتاج ہیں، اللہ تعالیٰ تو ہمیں اس کی توفیق عطا فرما دے۔ اقول ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون۔ واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين۔ كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله۔ دار الخیر فاؤنڈیشن، آئیے ہمارے ساتھ جڑیں اور خیر کو عام کریں۔